और भाई कोलकाता का मौसम, यहाँ इतनी सी बारिश होती नहीं है, पूरा कोलकाता डूब जाता है। और फिर उस डूबे हुए कोलकाता में करंट भी फैल जाता है। न्यूज में आ रहा है पानी में करंट फैल जाने के कारण हुई 25 मौतें। मुझे लगा 25 लोग मर गए। फिर मैंने नाव से जाके देखा तो पता चला मरा एक ही बंदा था, वो बस बार बार पानी में झटका खा के जिंदा हो जा रहा था। तो टेक्निकली वो एक ही बंदे की 25 मौतें हुई है। और भाई कोलकाता में एक तो इतनी पतली पतली गलियां है, यहाँ मैं लड़ाई जीतने के बाद भी पतली गली से निकल के आता हूँ। एक तो जो मुझसे हारा है वो साला मेन रोड पे रहता है, तो अब वो वहाँ चौड़ा हो रहा है। बहुत मारा साले ने, लेकिन पतली गली से गया है। इतनी पतली पतली गलियां, एक से ज्यादा आदमी होने पर स्पाइडरमैन बनना पड़ता है। सुबह सुबह आंटियां दोनों टांगों से चिपक के सब्जियां ले रही होती है। भैया जरा ठीक ठीक लगाओ ना। अरे भाभी पहले नीचे तो उतरो। अरे निंजा, अरे मैं हूँ। अरे क्या सलीमा भाभी डरा देते। सीधा सीधा रिया कर, अपने मर्द को बुलवा के तेरी माँ बहन करवा दूंगी। ए सलीमा, नीचे उतर, चल अंदर। माफी चाहूंगा भाई साहब, आपसे तहे दिल से माफी चाहूंगा। प्लीज हो सके तो हमें माफ कर दीजिएगा। और इतनी पतली गली होने के बाद भी आखिरी में कोई ऑल्टो फंसा के चला जाता है। कैसे? किसी को नहीं पता। आए दिन मुझे गली के साथ नई जोर जबरदस्ती देखना पड़ता है। कभी कोई ट्रक तो कभी कोई टेम्पू। गाड़ियां लाइन लगा के खड़ी रहती है बेचारी गली के बाहर। एक दिन एक पुलिस की गाड़ी आई तो सारी गाड़ियां अपना मुंह बांध कर भागने लगी। मेरी गली के कारण लोग अब मुझे गंदे लुक्स दे रहे हैं। ये देखो, चरित्रहीन गली में रहने वाला जा रहा है। सुना है कल रात में 2 ट्रक घुसे थे, आवाजें आ रही थी। मेरी गली की इतनी अजीब सी इमेज बन गई है। एक दिन एक पाजी साइकिल से निकला तो वो उदास हो गया, बोलता छी, चरित्रहीन गली, निकल के मजा ही नहीं आया।